आची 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 आची। तो हेलो व्हाट्सअप गाइस, हम दोबारा से आप लोगों के लिए एक नया प्रैंक लेकर आ चुके हैं जिसका नाम है स्नेचिंग प्रैंक। ये दिख रहा होगा मेरे हाथ में, चल तो ये देखिए। तो वीडियो अगर अच्छी लगे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर कर लें। और ज़रा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते सीधा वीडियो की तरफ। A few moments later. आची आची तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। आची। अरे यार क्या हो रहा है ये? क्या हो गया भैया? ये खराब है तुमने? क्या कर दिया भैया मैंने? जो भी छींके मारी नहीं क्या कर दिया यार? तो यार क्या हो गया भैया यार? इतनी मतलब गुस्सा है, इससे खतरनाक। अरे यार कुछ नहीं किया यार मैंने। किया क्या है भैया मैंने? किया क्या भैया? सुन अरे तो रुको तो यार भैया, यार मेरी बात तो सुनो यार, एक मिनट। वो ये यार ये इसी से किया था, इसी से किया था भैया। वो प्रैंक शूट कर रहे थे हम, वो प्रैंक शूट आ गया यार। वो यार उधर देखो यार भैया, प्रैंक शूट कर रहे थे। तो भैया प्रैंक से क्या होता है? प्रैंक से तो मैं यार हम वो वीडियो बनाते हैं कोई बात है आपकी यार, ये यूट्यूब के लिए वीडियो बनाते हैं यार। गिर यार बोतल गिर गई यार, कोई बात नहीं। अच्छी क्या है? क्या क्या कर रहा है? तो दिख नहीं रहा है। यार वो गलती हो गई, मैं इधर जा रहा था एकदम से इधर आ गया यार, वो पता नहीं कैसे ऐसे आ गया। अरे इधर जा रहा था, वो गलती आप हो गई। क्या है भाई यार देख के तो चल गलती हो गई यार भाई। यार क्या गलती हो गई? जुकाम है तो कहीं घूमने आए हो यार, गलती है छींकने आए, ऊपर से सूरज है यार एकदम से यार। तो सूरज है तो जी का है तो हमारे ऊपर छींके को अरे तुम्हारे ऊपर नहीं, इधर छींक रहा था एकदम से इधर आ गया। बोल कर रहा हूँ यार भाई, यार गलती हो गई। अंधा हो गया क्या बात है अंधा भाई? अंधा कहाँ हो गया यार भैया? तो ये क्या है यार? ना पहले तो गलती हो गई यार, साफ कर लो यार। कहाँ ज्यादा नहीं लगा, थोड़ा सा साफ कर लो, हो जाएगा वो। साफ कर लो। जी का है ये? अरे यार कोई बात नहीं यार, गलती हो गई यार। जाओ यार उधर, यार अरे यार जाओ यार। गलती हो गई तो मारोगे थोड़ी ना यार। छींकने के पीछे कौन मारता है यार? तुझे दिख नहीं रहा है? हाँ छींकने के पीछे कौन मारता है? गंदा कर दो। गलती हो गई तो गंदा उतार के फेंक दो। फेंक दो या उतार के फेंक दो। सुन तो अच्छी। क्या हो गया भैया यार? भैया जी क्या कर रहे हो तुम? क्या किया हम सो रहे हैं तो मैं तमीज नहीं बिल्कुल भी। कौन सी तमीज? तमीज नहीं है। कौन सी तमीज? तमीज नहीं है। अरे यार भैया बताओ यार। मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो हमको। वीडियो बननी यार, वीडियो बननी यार। मारो मत, वीडियो बननी यार। देखो स्वागत नहीं करोगे आप हमारा? अच्छी। अरे भैया ये क्या है भैया ये? अरे यार एकदम से भैया। अरे भाई क्या पूरी हो गया? गंदी हो गई भाई यार, नहीं लिया अरे आज यार ही। मैं पेड़ की तरफ जा रहा था, तुम्हारी आज तरफ गलत कैसे बात है मुड़ गया तुम्हारी। यार? मैं पेड़ की तरफ जा रहा था, तुम्हारी भाई तरफ ऐसे मुड़ कुछ गया। नहीं होता भाई यार। क्या हो गया? तो घर पे क्या कहूँगा फिर? कोई पूरा बात देखो नहीं खराब यार। कर दो तुमने। खराब नहीं यार, वो गलती से हो गया। भाई सूख गलती जाएगा ना थोड़ी देर में यार तुम भैया। समझ रहे ना? एक सूख तो जाएगा यार थोड़ी देर में यार। भाई यार तुम ऐसे ही करते हैं यहाँ पे। ऐसे क्या करते ड्रामा हैं? है इस ड्रामा तरह का क्या तुम है यार लोगों भैया? को। ड्रामा होगा ये। तुम मैं समझ एकदम रहे से ना? छींक आ रही है भैया, मैं यहाँ से एकदम से ऐसे करके ऐसे आ रहा था तो इधर की तरफ, इधर की तरफ मुंह हो गया। वो भाई गलती छींक हो की गई। तो बात उधर है भाई, इतनी जगह तुम चूतिया नहीं तरह इधर ही आ रहे बार बार। कोई बात भाई नहीं यार ये गलती गलत हो बात गई है यार। तुम्हारी। कोई बात नहीं यार। ना भाई ऐसा ना होता यार धक्का हमारे दूं मैं, वहाँ। धक्का। अरे ऐसा ना होता यार, तुम देखो पता ना फालतू ऐसे कर मत रहे करो यार, फालतू हैं। क्या है? ड्रामा भाई, ये ड्रामा नहीं है यार। ड्रामा नहीं है भैया, ड्रामा नहीं है। ऐसे कुछ ना करे। रुक जा यार भैया यार, रुक जा थोड़ा। वीडियो बन नहीं थी, भाई। वीडियो बन नहीं यार। देखो यार ऐसा मत करो, देखो वीडियो बन नहीं। आए कर दो इधर यार एक बार। वीडियो कहाँ है कैमरा? वो कैमरा लगा है वहाँ फालतू पे। में ही। वो वहाँ पे लगा भाई है यार, ऐसे कहते देखो। तो। अरे गाड़ियों में देखो, ये प्रैंक कर रहा था। ये बोतल है। अच्छी अच्छी। यार जुकाम हो रहा भाई यार। नहीं ये क्या था? ये यहाँ पे अरे तुमने यार। छींक मारी है पूरी। वो गलती हो क्या था गई ये? यार भैया, गलती भाई हो तुम गई। यहाँ से आ रहे हो, यहाँ यहाँ मार पे रहे हो यार, तुमने अरे छींक मारी है मैं यार। इधर से आ रहा था ना, तो उधर जा रहा था, उधर से इधर एकदम से वो आसमान देख लिया मैंने एकदम से। तो भाई जब तुम्हें पता है छींक आ रही है तो मास्क पहनो ना भाई, तुम्हें कोल्ड हो रहा है तो।
तो यार तुम ये दूसरों पे क्या छीक रहे हो यार? मार्क्स यार मैं लगाना भूल गया, रखा तो है ये रहा तो यार, फिर लगाना मास्क लगा भूल के गया। रखो यार, ये कोई बात नहीं होती है। गलती हो गई यार भैया यार, तो क्या गलती हो गई यार? तुम यार, ऐसे मतलब बात है यार, चलते किसी में के यार ऊपर किसी भी- के भी ऊपर छीकोगे यार? किसी के ऊपर यार कहाँ छीका यार, एक तो बार तुम गलती हो गई यार, ऊपर आया। मतलब क्या तुम्हारे आपके ऊपर आया? अरे कहाँ आया? ऊपर तो आया भी नहीं है, इनके ऊपर आया तो एकदम से यार? छीक ये दिया मैंने बिल्कुल यार। सही गलत, ये सही बात थोड़ी है यार। कोई बात नहीं यार, चलो कोई बात नहीं, हो जाए अब जाओ। कोई बात नहीं, आप कोई मास्क बात वगैरह नहीं, लगा ऐसे के- अरे ये अरे भैया बात होती है ऐसे। यार गलती हो गई यार, क्या चल रहा है? वो गलती हो रही है, हैं? कोई बात नहीं है यार, मारो मत। कहाँ यार भैया? नहीं यार भैया, क्या है ये? अरे गलती हो गई साइड तो में यार, आओ, ये आ, साइड में आओ, गलती थोड़ी ना है, साइड में गलती थोड़ी ना है यार भैया, गलती हो गई है, गलती हो गई यार भैया यार। यहाँ पे आओगे तुम? कहाँ यहाँ कहाँ बैठा रहे हो यहाँ धरती में? क्या है? अरे डाल दिया गलती तो हो किसी गई के यार। ऊपर भी छिप दोगे कपड़े आप। वपड़े फट जाएंगे यार भैया यार, कहाँ छीक दिया यार मैंने? भाई वो तो मारा नहीं है, अभी बहुत जोर से मारता मैं। मैं यार इतनी तेज मत मारो, देखो वो तो मैं छिल यार, मारता भी। इतनी तेज मारा तुमने यार, लग गई यार, एक छीक की वजह से इतना मार रहे हो तुम। बिल्कुल मारना चाहिए भाई, यार गलती हो गई सीधी तो बात यार तो है यार। तुम मतलब यहाँ फोन चला रहे हैं यार, तुम छीक रहे हो अरे यार। यार गलती हो गई यार, जाओ यार तुम। बिल्कुल यार, ये कोई बात नहीं होती है यार। ये बात कैसे जाए यार फालतू में, जब तुम्हें पता तुमने यहाँ पे छीका फिर भी अरे छीक यार, रहे हो तुम। चलो तो कोई बात नहीं, गुस्सा मत करो यार। देखो भैया यार, देखो प्रैंक कर रहे थे, वीडियो बननी हमारी, कैमरा लग रहा है, हाई कर दो उधर, गलती हो गई यार, हाई कर दो एक बार अच्छे से, गलती हो गई, हाई कर दो एक बार कैमरे की तरफ, हाई कर दो। यार आँख में आ गया यार अरे यार भैया। कोई बात नहीं, गलती हो गई यार, वो साफ करा लेना बाहर, मेरा दोस्त तो कहता रहे। हम वीडियो बना रहे थे, प्रैंक हो रही अरे तो भाई आप पे ऐसा थोड़ी होता भाई, है तो यार, ऐसा थोड़ी prank कर चलता रहे है हो यार। आप। यार, गलती हो गई यार, हाई कर दो एक बार प्रैंक में वहाँ पे, Prank कर रहे हो आप। हाई कर दो। अच्छा वो, हाँ। अच्छा वो जो छुपा रखा हाँ है। हाँ हाई कर दो ऐसे करके। अरे यार दे गलती हो गई यार, मतलब ऐसी थोड़ी गलती हो गई यार, तुम देखो लगा दी यार मेरे तो यार, मैंने तो नकली में करा, छिल गया देखो नकली यार की मैं। बात ना है यार तुम। चलो कोई बात नहीं, हाई कर देना बस एक बार, क्लिप यूज कर ले हम आपके यूट्यूब के लिए, कर ले एक बार, हाई कर दो, कैमरे लग रहा है ना वहाँ पे, मजाक मत करो, मजाक कर रहे थे, प्रैंक वीडियो बनाते हैं, कोई इशू तो नहीं है, क्लिप यूज कर ले हम आपकी। ठीक है कोई बात नहीं भैया, वीडियो बनाते हैं यार, ऐसा मार रहे हो यार कुत्तों की तरह यार।